अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। देखो मैं यहाँ पर है ना मस्त फ्रेश हो गई थी, सुबह के नाश्ते वगैरह सबके करवा दिए थे अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं फ़्रेश होके दोबारा किचन में आती हूँ, दोपहर के लिए खाना बनाऊंगी। आज मेरा प्लान था बनाने का चिकन का पुलाव, और ये पुलाव है ना मसालेदार बनता है, तीखा नहीं होता है लेकिन मसाले वाला पुलाव होता है, बहुत ही खाने में मस्त लगता है। अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, खड़े मसाले, इन चीज़ों को साथ में पीस लेना है। ओके। और यहाँ पर मैंने धनिया, पुदीना, हरी मिर्ची, नींबू निकाल के रखा हुआ है। कुछ खड़े मसाले एक्स्ट्रा निकाले हैं, पुलाव जब बघारूंगी जब चाहिए होगा मुझे। यहाँ पर देखिए मैंने मसाले पीस लिए और बहुत बारीक पीसना है, ठीक है। टमाटर, प्याज, आलू मैंने निकाल के रखे हैं। प्याज को ऐसा इस तरह से स्लाइस में कट करो। टमाटर मैंने गोल गोल कट किए। अगर आप भी इस तरह से पुलाव बनाएंगे ना तो टमाटर गोल ही काटना। सबसे पहला ऑयल गरम करके खड़े मसाले, प्याज फ्राई करके ले ली, फिर चिकन आलू डाल दी, नमक डाल दी। चिकन आलू को भून लेती हूँ। देखिए मैंने प्याज का कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं किया था, बस पिंक कलर की प्याज थी, काफ़ी है। फिर पिसा हुआ मसाला ऐड की, 2 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाले की पाउडर, और टमाटर भी साथ में ही ऐड कर लिए। देखिए यहाँ पर भुनाई हो गई थी। फिर 2 चम्मच मैंने दही डाली, हरी मिर्ची अभी इसमें ऐड कर ली। यहाँ पर 100% मैंने मसाला भून लिया अच्छे से। फिर गरम गरम पानी ऐड करके मैंने इसमें नमक डाला चावलों के हिसाब से, नींबू का जूस ऐड करके, धनिया पुदीना के पत्ते डाले। फिर मैंने लास्ट में इसमें राइस डाले। जब पानी में बॉयल आ गया था तब इसमें सोक किए हुए राइस ऐड किए। मैंने राइस यहाँ पर बिरयानी के जो चावल होते हैं वो यूज़ किए। आप चाहो तो कोलम राइस में भी बना सकते हो। धनिया पुदीना डालो और फाइनल इसको दम दे दो। और ये पुलाव हमारा बहुत अच्छे से दम हो चुका है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। मेरा तो देख के दिल हो रहा है कि अभी जाके और खाऊं मैं। बहुत मजे का पुलाव बना था, आप लोग जरूर ट्राई करना। इस पुलाव के आगे भटियारे का पुलाव भी कुछ नहीं, शायद ज्यादा तारीफ हो गई। बाय।